नमस्कार दोस्तों, तो मैं आज बनाने जा रही हूँ पालक पनीर। यहाँ पर मैंने 250 ग्राम पालक लिया है, जो कि मैंने छोटा छोटा लिया है। छोटा छोटा पालक उबालने में कोई दिक्कत नहीं होती है और बड़े पालक में नसें रहती हैं, इसलिए हमारा पालक रेशेदार बनता है। इसलिए मैं यहाँ पे छोटा पालक लेके इसे हल्का सा बॉयल कर लेती हूँ। यहाँ पर मैं पालक को बॉयल कर लेती हूँ, तब तक मैं इसका मसाला रेडी कर लूँगी। यहाँ पर मैंने ले लिया प्याज, हरी मिर्च, लहसुन, टमाटर, तेज़पत्ता, दालचीनी और खड़े मसाले बेसिक वाले। इन सबको मैं पीस लेती हूँ। खड़े मसाले पीस के डालने से इनकी खुशबू और ही अच्छी आती है। यहाँ पर मैंने सारे मसालों को मिक्सी जार में डाल लिया। अब मैं इनको महीन सा पेस्ट बना लेती हूँ। तो देखो दोस्तों, पेस्ट मेरा बनके रेडी हो गया। अब मैं इसे एक बाउल में निकाल लेती हूँ। अब इसमें मैं टमाटर का भी पेस्ट बना लेती हूँ। ये देखो दोस्तों, पेस्ट बनके तैयार है। अब मैं इसको पालक को बाहर निकाल के पीस लेती हूँ। यहाँ पर मैंने टमाटर का पेस्ट अलग कर लिया है। अब मैं इसमें पालक को पीस लेती हूँ। यहाँ पर मैंने पालक ले लिया है। अब मैं इसको मिक्सी में डाल के पीस लेती हूँ। तो देखो दोस्तों, पालक मेरा पीस के रेडी हो गया है। अब मैं तैयारी करती हूँ इसको बनाने की। पालक पनीर बनाने के लिए मुझे लेना है एक तो यहाँ पर मैंने ले ली है एक कढ़ाई। इसमें मैं डालूँगी अब सरसों का तेल। तो यहाँ पर मैंने तेल डाल लिया है। अब यहाँ मैं डाल देती हूँ जीरा, तेज़पत्ता। अब जीरा को अच्छे से चटकने देती हूँ। पनीर का टेस्ट बढ़ाने के लिए यहाँ पे मैं डाल देती हूँ थोड़ा सा घी। इससे इसका फ्लेवर और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। यहाँ पर मैं डाल देती हूँ लहसुन और प्याज का पेस्ट। अब मैं इसको अच्छे से भून लेती हूँ। अब इसमें मैं डाल देती हूँ टमाटर का पेस्ट। इसको भी मैं अच्छे से भून लेती हूँ। ये जब प्याज के साथ भून जाता है तो इसका बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। टमाटर मेरा भून गया है। अब इसमें मैं डाल देती हूँ बेसिक मसाले। यहाँ पे मैंने हल्दी ले लिया है, लाल मिर्च पाउडर, गरम मसाला, नमक, धनिया पाउडर। ये सारे मसाले मैं इसमें डाल के भूनती हूँ। इन मसालों में थोड़ा सा पानी मिला के भूनूंगी मैं। ये देखो दोस्तों, मैंने बेसिक मसालों का घोल बना लिया है। बेसिक मसाले पालक पनीर में बहुत हल्के ही डाले जाते हैं, क्योंकि इनमें हल्के मसाले डालने से अच्छा टेस्ट आता है। अगर ज़्यादा मसाला डाल दोगे तो ये कड़वा कड़वा सा लगने लगता है। अब मैं मसालों को अच्छे से भून लेती हूँ। तो देखो दोस्तों, मेरा मसाला भून के तैयार हो गया। अब मैं इसमें डालती हूँ पिसा हुआ पालक। तो देखो दोस्तों, मैं यहाँ पे डालती हूँ पिसा हुआ पालक इसमें डाल देती हूँ। और मैं इसे भी अच्छे से भून लेती हूँ। तो यहाँ पर पालक मैंने पनीर लिया था, अब ये मैं पालक में डाल देती हूँ।
तो देखो दोस्तों, मैंने इसको इसमें डाल दिया है। अब इसे थोड़ी देर मैं स्लो आंच पे पकाऊंगी। बन के रेडी हो गया है। अब मैं इसे गैस को बंद कर देती हूँ। तो दोस्तों, पालक पनीर की सब्ज़ी मेरी बन के रेडी हो गई है। अब इसे मैं सब्र कर लूँगी। अब इसे देख के बताना दोस्तों कैसी बनी है, और कमेंट ज़रूर करना, लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करना।